गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो दोस्तों क्या हाल चाल है आप सबके। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम चलते हैं जम्मू एयरफोर्स स्टेशन पे, जहाँ पे एयरफोर्स के जवान आज एयर शो दिखाने वाले हैं। ये सब जम्मू में पहली बार कर रहे हैं। वहाँ पे पहुँच के हम आपको दिखाएंगे एयरफोर्स के जवान कैसे हवा में अपने जहाज़ उड़ाते हैं। क्या भाभी उधर जाना ऑफिस का काम भी तो करना है, वीडियो बनाएगा, ऑफिस का काम भी तो करना है, सारे काम बहुत दूर उतरी है पहले चढ़ा छोड़ा वो देखो उतरने के कर रहा है यार।
गाइस आज इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है कि आज जम्मू एयरफोर्स स्टेशन में जो एयरफोर्स की तरफ से एयर शो था वो भी आज पूरा नहीं हो पाया। अब इतनी ज़्यादा बारिश लगी है कि लोग अपने घरों में जा रहे हैं वापस। ये देखो पीछे इनके एयर जेट भी लगे हैं, फ्लाइट्स भी लगी हैं।